सर, ये हम अपने मगरपट्टा में खड़े हैं और यहाँ पे हमारा डक्ट का काम हो गया है। जैसे आप देख सकते हैं पेंटिंग अभी बाकी है। तो हम अपने वीडियो में हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल रेफरेंस लेके और अपना एक वीडियो अपने QC के लिए बनाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं इसका काम चालू तो हो गया है। अब मैं एक बार आपको जहाँ से मेरी डक्ट ओपनिंग हो रही है वहाँ की एक बार हाइट दिखाऊंगा सर। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ मेरी डक्ट ओपनिंग हो रही है और ये मेरी डक्ट 74 इंचज़ पे नीचे से बॉटम से 74 इंचज़ पे मिल रही है, यानी कि 6 फीट 2 इंच हमें मिल रही है। इसके बाद सर हम अपने ये हमने डक्ट की हाइट बता दी है और इसके बाद हम अपनी आप देख सकते हैं ये हमारी MCB लगी है 2 पोल की 16 एम्पियर की ID लगी है और यहाँ हमारा कंट्रोलर लगा हुआ है। तो सबसे पहले हम अपनी MCB को ऑन करेंगे। ये सर हमने अपना फ़ैन चालू कर दिया, यहाँ से सर हमने कूलिंग चालू कर दी और यहाँ से जब हम ट्रेन करेंगे तो ये बंद हो जाएंगे ऑटोमेटिक, देख सकते हैं आप। तो ये हमारा पानी आना चालू हो जाता है। तो ये हमने अभी दोनों चीज़ें चालू कर दी हैं। अब हम एक बार देख सकते हैं सर कि ये हमारा जैसे कि चालू हो गया है, वो भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। ये हमारा जैसे मैनेजर PC का ड्रॉपर है और ये देख सकते हैं प्लास्टिक का मूवमेंट, यानी कि हमारा डक्ट चालू है। तो हम एक बार सर अपने डक्ट का रेफरेंस सारे पॉइंट लेंगे और रेफरेंस लेके सर हम अपने चालू करेंगे। तो जैसे अभी हमने ओपनिंग जहाँ से निकली है वहाँ की हाइट दिखा दी है। इसके बाद हम अपनी ड्राइंग में देखेंगे, ये जैसे देख सकते हैं जहाँ हमारी निकल रही है वहाँ हमें 11 इंचेस दिखा रही है। या हम अपनी 11 इंचेस चेक करेंगे सर 11 इंचेस है कि नहीं है। तो ये देख सकते हैं 10.5 इंचेस करीब है, यानी कि ठीक है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आधा इंची का हो सकता है टाइल्स का मार्जिन हो सर, तो ये एकदम करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है सर। इसके बाद जो हमारा पहला ड्रॉपर है सर, हम उस पर पहुँचेंगे। अब जैसे कि हमें हमारा पहला ड्रॉपर ये है, पहला ड्रॉपर यहाँ हमारी मैनेजर PC का है। मैनेजर PC वाले ड्रॉपर पे हम जाएंगे और हम चेक करेंगे सर। ये हमारा मैनेजर PC का ड्रॉपर है सर, तो उसका एक रेफरेंस लेंगे सर। ये एक कॉलम जा रहा है, ये देख सकते हैं, यानी कि ये सॉरी एक बीम जा रहा है, ये एक बीम जा रहा है। इससे हम अपने पहला ड्रॉपर का रेफरेंस ले लेंगे कि ये हमारा कितने पे है। तो एक्चुअली ड्राइंग में जो दिख रहा है वो हम एक बार आपको दिखा देते हैं। जैसे आप सब देख सकते हैं कि ये हमने हमारा पहला ड्रॉपर है मैनेजर PC का, ये देख सकते हैं पहला ड्रॉपर है। D4 दिख रहा है हमारे सामने। तो ये हमारे जो कॉलम है, कॉलम से D4 तक हमें 8 फीट मिल रहा है, 8 फीट 1 इंच मिल रहा है। और यहाँ से राइट वॉल से हमें 3 फीट मिल रहा है, 3 फीट 1 इंच मिल रहा है। तो सबसे पहले हम 8 फीट को चेक कर लेंगे। भाई ज़रा यहाँ पकड़ लेना है थोड़ा सा, इसके सहारे, हाँ यही। जैसे कि सर 8 फीट मिल रहा है, तो ये हमने सामने पकड़वा लिया है। और ये देख सकते हैं सर, ये हमें करेक्ट 8 फीट 97 इंचेस मिल रहा है, यानी कि एकदम सही है, छोड़ दो। और दूसरा रेफरेंस जो इसका था वो भी हम चेक कर लेते हैं। दूसरा रेफरेंस इसका वॉल से था, कहाँ गया राखी का। ये जैसे हमने लगा लिया है और ये सर हमारा 3 फीट दिख रहा था, तो ये देख सकते हैं 3 फीट 2 इंच के करीब आ रहा है, 3 फीट 1 इंच दिख रहा था, ये भी सही है। इसके बाद हम सर आगे चलते हैं। अगला ड्रॉपर जो है ये हमारा मैनेजर PC का हो गया है। अगला ड्रॉपर जो है हमारा सर हम उसको देखेंगे। जो हमारा नेक्स्ट ड्रॉपर है वो हमारा कट टेबल का है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये D3 दिख रहा है जो आपको, ये हमारा कट टेबल का है। तो कट टेबल के ड्रॉपर से और मैनेजर PC के ड्रॉपर की हमें 3 फीट विड्थ दिख रही है।
और 3 फीट 1 इंच ये दिख रही है। हम दोनों को चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं सर, ये हमें 3 फीट मिल रही है, एकदम करेक्ट है फोटो। इसके बाद हम सर ये एक बार ये भी चेक कर लेते हैं कि ये हमें मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है। तो ये हम एक बार देख लेते हैं। ये देख सकते हैं, ये हमने लगा लिया है और ये देख सकते हैं 37 इंचेस मिल रहा है, यानी कि एकदम सही है, चलेगा। इसके बाद सर हम अगले ड्रॉपर पे चलेंगे सर, जो कि हमारा अगला ड्रॉपर जो रहेगा, हमारे 2 ड्रॉपर हमने देख लिए हैं। इसके बाद अगला ड्रॉपर हमारा बॉक्स बीएम का है। बॉक्स बीएम का ड्रॉपर आप देख सकते हैं, बॉक्स बीएम का ड्रॉपर हमें 11 फीट 3 इंच दिख रहा है। 11 फीट 3 इंच कहाँ से, ड्रॉपर से, और ये यहाँ कॉलम तक, यानी कि इस कॉलम से वहाँ तक हमें जो बिड़ते दिख रही है। भाई 1 मिनट रुकना, यहाँ पकड़ लो भाई, 2 मिनट भाई, 2 मिनट भाई। ये देख सकते हैं, ये हमें 11 फीट करीब दिख रही थी, 11 फीट 2 इंच। तो ये देख सकते हैं 134 इंचेस दिख रही है, यानी कि एकदम सही है, चलेगा, सही है। इसके बाद सर इसका हम वर्टिकल भी लेते हैं। वर्टिकल जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम 2 रेफरेंस पकड़ सकते हैं। एक रेफरेंस हम ये बॉल से पकड़ेंगे। ये जो बॉल दिख रही है बॉक्स बीएम वाली, इससे हमें 3.5 फीट दिख रहा है। ये देख सकते हैं 3.5 फीट। साढ़े 3 फीट दिख रही है, ये देख सकते हैं। और यहाँ से 7 फीट 10 इंच दिख रही है। हम दोनों को लेके चलेंगे, दोनों को चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं, सबसे पहले हमने ये देख लिए, तो ये देख सकते हैं 43, यानी कि 3 फीट 7 इंच है, एकदम बढ़िया है। और एक रेफरेंस सर ये भी हम देख लेते हैं, ये वाला यहाँ से। एक रेफरेंस हम ये भी पकड़ लेते हैं, 7 फीट 10 इंच हमें मिल रहा था। तो ये देख सकते हैं 94, यानी कि 7 फीट 10 इंची है, यानी कि एकदम दोनों रेफरेंस हमने इसके पकड़ लिए हैं, दोनों रेफरेंस एकदम सही है। अगले ड्रॉपर पे चलेंगे हम। अगला ड्रॉपर सर हमारा, हमने ये 3 ड्रॉपर चेक कर लिए हैं, मैनेजर पीसी, कट टेबल और बॉक्स बीएम। इसके बाद जो अगला ड्रॉपर है सर हमारा, उस ड्रॉपर को हम चेक करेंगे। वो ड्रॉपर है मेरा पिज़्ज़ा बीएम का, और उसके बाद है डो टेबल का। हम दोनों ड्रॉपर को चेक कर लेते हैं। तो पिज़्ज़ा बीएम के ड्रॉपर में देख सकते हैं, यहाँ से राइट वॉल से 3.5 फीट दिख रही है। ये देख सकते हैं 3.5 फीट दिख रही है। ये आपके सामने है ड्रॉपर, और वॉल पे 3.5 फीट दिख रही है। इसके बाद हम ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं बॉल से 9 फीट 10 इंच दिख रही है। तो हम ये एक बार चेक कर लेते हैं, 3.5 और 9 फीट 10 इंच चेक कर लेते हैं, दोनों चीज़ें हमारे पिज़्ज़ा बीएम के ड्रॉपर पे। तो सबसे पहले जो 9 फीट 10 इंच दिख रही है, हम उसको चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं, ये हमने लगा लिया है। और यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये हमें बॉल पे, ये विंडो पे है, ये बॉल पे हमारा एकदम सही है, 10 फीट 9 फीट 11 इंच है, एकदम सही है, चलेगा। इसके बाद सर हम दूसरा रेफरेंस लेंगे दीवार से। दीवार से देख सकते हैं, दीवार पे लगा लिया है। हमें 3.5 फीट दिख रहा था, और यहाँ पे हमें 3 फीट 7 इंच मिल रहा है, 43 इंचेस मिल रहा है, यानी कि ये हमारा एकदम अपनी लोकेशन पे है, ये वाला ड्रॉपर। अब हम अगले ड्रॉपर पे चलेंगे, जो कि हमारा अगला ड्रॉपर, जो कि हमारा डो टेबल का है।
हम उसको भी चेक कर लेते हैं। तो अगला ड्रॉपर जो हमारा डो टेबल का है, ये देख सकते हैं यहाँ से 3 फीट वॉल से 3 फीट 10 इंच मिल रही है। ये आपके सामने है सर, वॉल से 3 फीट 10 इंच मिल रही है और यहाँ से 1 फीट 10 इंच मिल रही है। हम दोनों को क्रॉस वेरीफाई कर लेंगे। 3 फीट 10 इंच, सबसे पहले हम 3 फीट 10 इंच को लगाएंगे। ये देख सकते हैं, ये हमने लगा लिए है और ये हमें 41 इंचेस मिल रही है, यानी कि 4 फीट 3 इंच मिल रही है। इसमें सर 4 इंची का एरर है। इसके बाद हम अपने यहाँ से ले लेंगे विड्थ वॉल से। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमें सर 17 इंचेस यानी कि एक फीट 6 इंच में मिल रही है करीब करीब सर। 1 फीट 5.5 इंच मिल रही है। तो इसमें भी सर 4 इंच का डिफरेंस करीब करीब है दोनों हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, वो हमने क्लियर कर दिया है। इसके बाद सर हम अगले उस पर चलेंगे, अगले ड्रॉपर पे। अगला ड्रॉपर जो हमारा है, अगला ड्रॉपर सर हमारा राइस टेबल का है। जैसे आप देख सकते हैं ये हमारा राइस टेबल है। तो ये राइस टेबल से सर हमारा पहले सर हम ये देख लेते हैं, पहले हम सर पराठा टेबल का ड्रॉपर चेक कर लेते हैं। तो जैसे आप पराठा टेबल का ड्रॉपर देख रहे हैं, क्योंकि वहाँ से फिर रेफरेंस लेने में दिक्कत नहीं होगी। तो 2 फीट ये देख सकते हैं, ये सर देख सकते हैं 2.5 फीट और ये 4 फीट 5 इंच। ये हम सबसे पहले पराठा टेबल का देखते हैं। 4 फीट 5 इंच और 2.5 फीट, ये दोनों को चेक कर लेते हैं। भाई इससे पकड़ना थोड़ा सा, ऐसे पकड़ना, 1 मिनट के लिए। ये हमने सर यूँ पकड़ा लिया है और ये देख सकते हैं 43 करीब आ रहा है। ये देख सकते हैं 43 इंचेस आ रहा है, यानी कि 4 फीट 5 इंच आ रहा है, एकदम सही है। अब इसके बाद हम अपने विड्थ पे जाएंगे, विड्थ को भी एक बार चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा शिफ्ट कर, थोड़ा सा ये सर देख सकते हैं हमने टैप लगा लिया है और यहाँ हमें एकदम अपना 30 इंच के करीब मिल रहा है, यानी कि 2.5 फीट हमें मिल रहा है, सही है। ये भी ड्रॉपर हमारा एकदम सही है, अपनी लोकेशन पे है। भाई थोड़ा सा वैसा कर लो ना यार कि निकल जाऊँगा। इसके बाद अगले ड्रॉपर पे हम चलेंगे। पराठा टेबल का ड्रॉपर हमारा ओके है। पराठा टेबल के ड्रॉपर के बाद सर हम देखेंगे कि अगला ड्रॉपर हमारा राइस टेबल का है। अब देख सकते हैं पराठा टेबल के ड्रॉपर से राइस टेबल का ड्रॉपर में ये देख सकते हैं 2 फीट 2 इंच का स्पेस है और 2.5 फीट ये है। दोनों को चेक कर लेते हैं। और इसके बाद सर ये हमारा दूसरा ये रहेगा 4.5 फीट हमारा जो 2 फीट 2 इंच का ये डिफरेंस चेक करेंगे राइस टेबल वाले में। और फिर इसके बाद सिंक वाले ड्रॉपर में वॉल से रहेगा 3 फीट, राइट वॉल से रहेगा 3 फीट 3 इंच और 4.5 फीट हमारा बैक वॉल से रहेगा। ये हम दोनों चीज़ें देख के हम इसमें मेंशन कर देते हैं। सबसे पहले सर हम ये देख लेते हैं एक बार। तो ये देखेंगे, तो ये देख सकते हैं ये हमने लगा लिया है। तो ये हमें 27 इंचेस मिल रहा है, यानी कि सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद यहाँ से हम एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ से हमें मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो ये देख सकते हैं ड्रॉप जो हमने लगा लिया है और यहाँ भी देख सकते हैं 28 इंचेस हमें करीब मिल रहा है, यानी कि ये भी हमारा एकदम बढ़िया है। और इसको हमें 2 टाइप से चेक करना है। ये गीज़र वॉल से 4.5 फीट हमें मिलना चाहिए, वो देख लेते हैं। ये हम राइस टेबल वाले ड्रॉपर पे आ गए हैं। राइस टेबल वाला जो हमारा ड्रॉपर है
ये देख सकते हैं, ये हमने राइस टेबल के ऊपर लगा लिया है। और ये देख सकते हैं 4.5 फीट एकदम करेक्ट ही मिल रहा है हमें, 44 इंचेस मिल रहा है, सही है। इसके बाद हम अपने सिंक वाली बॉल से ले लेते हैं। सिंक वाली बॉल से हमें 3 फीट 3 इंचेस दिख रहा था, ये हमने टैप लगा लिया है सामने। और ये हमें 3 फीट 4 इंचेस मिल रहा है, 40 इंचेस मिल रहा है, यानी कि ये चलेगा। ये सर हमने अपने सारे ड्रॉपर्स को वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल चेक कर लिए हैं। और इसमें हम सर अपने ड्रॉपर्स की मिनिमम हाइट भी दे देते हैं और ड्रॉपर्स का साइज़ भी दे देते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं, ये हमने ड्रॉपर देखा, ये 11 इंचेस वाई 11 इंचेस का ड्रॉपर है। दूसरा ड्रॉपर भी आपको दिखा देते हैं। ये सर देख सकते हैं 11 इंचेस वाई 11 इंचेस का ड्रॉपर हमें दिख रहा है। उसके बाद आगे भी दिखा देते हैं। इसके बाद ये दिखा देते हैं, ये देख सकते हैं सर 11 इंचेस बाय 11 इंचेस है, ये भी एकदम सही है। इसके बाद हम एक ड्रॉपर की हाइट भी दे देते हैं सर। ये देख सकते हैं सर 83 इंचेस करीब मिल रही है। 83 इंचेस हमारी मिनिमम हाइट है सर, कम से कम वाले ड्रॉपर की। वो हमने हाइट भी मेंशन कर दी है। हमने अपने डक्ट की हाइट मिनिमम हमने डक्ट की हाइट भी मेंशन कर दी है, और मिनिमम वाली हमने कम से कम वाली हमने अपने ड्रॉपर की हाइट भी मेंशन कर दी है। ये हमने हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल रेफरेंस से हमने जो हमें वीडियो चाहिए रहता है वो हमारा हो गया है। मगर पट्टा साइड। थैंक यू सो मच सर।